दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि कबूतर के पैर लाल क्यों होते हैं? दोस्तों, जब हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती जूदी पहाड़ पर रुकी, तब आपने एक कौवे को जमीन पर भेजा कि खबर लाओ कि जमीन सूख गई है या अभी भी पानी खड़ा है। मगर जब कौवा जमीन पर गया तो उसने देखा कि वहां एक मुर्दार है, जिसको वो खाने को बैठ गया और वापस ना आया। फिर हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने कबूतर को भेजा। जब कबूतर वापस आया तो उसके पैरों में लाल मिट्टी लगी हुई थी, जिसे देखकर हजरत नूह अलैहिस्सलाम समझ गए कि जमीन सूख गई है और जमीन का सारा पानी खुश्क हो गया है। हजरत नूह अलैहिस्सलाम से कबूतर ने कहा कि अल्लाह के नबी, अल्लाह से दुआ करें कि मेरी नस्ल में इजाफा हो और मेरी खूबसूरती बढ़ा दी जाए। तब हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने उसके लिए दुआ की। तब अल्लाह ताला ने कबूतर के गले में एक लाल रिंग डाल दिया, जो आज भी हम देखते हैं, और उसके पैरों को वैसा ही छोड़ दिया गया जैसा वो मिट्टी लगने से लाल हुए थे, और इसकी नस्ल में